बुरा इंसान और ट्रिगर्ड इंसान की वीडियोस में आपने ऐसे साउंड इफेक्ट तो सुने होंगे। वेलकम बैक टू आवर चैनल। और आज की वीडियो में हम करने वाले हैं मिस्ट्री व्हील चैलेंज। और आज की वीडियो में ये साउंड इफेक्ट्स आप भी डाउनलोड करके यूज कर सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री में। आओ बताता हूँ कैसे। इसके लिए आपको आना पड़ेगा इस वेबसाइट पर जिसका नेम है माई इंस्टेंट्स, और इस पे आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स देखने को मिल जाएंगे। जिसको आपको डाउनलोड करना है उस पर क्लिक करना है और थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे डाउनलोड MP3 पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो आप लोग। ऐसे और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर दो चैनल को।